हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रभा और आज हम बनाएंगे करेले और चने की भुजिया। इसके लिए मैंने करेले को गोल गोल कट कर लिया है, न ज़्यादा मोटी न ज़्यादा पतली, इस तरह से कट करनी है इसे। और ये मैंने चने को भिगो लिए थे, इसे पानी से अलग करके बाउल पे निकाल लेंगे। चलिए बनाते हैं। और ये मैंने एक बर्तन में पानी और करेला डाल के इसे उबलने रख दिया है। ये देखिए उबल रही है। जब करेला हमारा उबल जाए तो इसे गैस बंद कर देंगे और करेले को पानी से अलग कर देंगे। और ये मैंने कढ़ाई भी गैस में चढ़ा दिया है और 3-4 चम्मच तेल लिए है। करेला है इसलिए इसमें कुछ ज़्यादा तेल लगता है। अब इसे करेले को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसे ढक ढक के फ्राई करेंगे। ये देखिए करेले हमारे अच्छे से क्रंची हो गई भूनते भूनते। इस तरह का ही चाहिए हमें। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब फिर इसी कढ़ाई में मैंने 3 चम्मच तेल डाला है और ये सरसों आधा चम्मच जीरा और प्याज। मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से कट करके ले लिया है। ये मिर्ची 3 से 4 बारीक कटी हुई और ये लहसुन 3 से 4 कलियां ली थी मैंने। अब सभी चीज़ों को गोल्डन होते तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब इसमें हम चने जो भिगोए हुए चने हैं उसे भी डाल देंगे। इसे भी भून लेंगे अच्छे से। अच्छे से चना पक जाए हमारा वैसा भून लेना है। अब इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे, धनिया पाउडर 1 चम्मच, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और ये मैंने कुटी हुई सौंफ इसमें ली है। मैंने इसे कूटा है अभी ताज़ा और इसमें इसे भी डाल देंगे और इसे भी मसालों को अच्छे से चने के साथ भून लेंगे। अब टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद अब इसमें नमक डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब इसे गलते तक और भून लेंगे। अच्छे से गल जानी चाहिए हमारी टमाटर जो है। इसे ढक ढक के भूनेंगे यहाँ पे भी। अब इसमें भुनी हुई करेले उसे भी डाल देंगे। इसे भी यहाँ पे ढक ढक के यहाँ पे इसको फ्राई कर लेंगे, पका लेंगे अच्छे से मसालों के साथ। बस 2 मिनट और यहाँ पका लें इसे। 2 मिनट के बाद सब्जी हमारी रेडी है और इसे दाल, चावल और सलाद के साथ सर्व करें। आपको ज़रूर पसंद आएगी। आप मुझे याद करेंगे खाते समय। और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। थैंक यू।